किसी को मत बताओ कि तुम क्या करते हो। सबको यही दिखाओ कि तुम्हें तो कुछ आता ही नहीं, तुम्हारी लाइफ का कोई एम ही नहीं है। जो भी करो चुपचाप करो, दिखावा मत करो। ऐसा करने से ना कोई तुम्हें टारगेट करेगा, ना किसी को जलन होगी, ना ही कोई तुम्हारे डाउनफॉल की प्रार्थना करेगा, और तुम बस आगे बढ़ते चले जाओ। किसी को मत बताओ कि तुम क्या करते हो। सबको यही दिखाओ कि तुम्हें तो कुछ आता ही नहीं, तुम्हारी लाइफ का कोई एम ही नहीं है। जो भी करो चुपचाप करो, दिखावा मत करो। ऐसा करने से ना कोई तुम्हें टारगेट करेगा, ना किसी को जलन होगी, ना ही कोई तुम्हारे डाउनफॉल की प्रार्थना करेगा, और तुम बस आगे बढ़ते चले जाओ। ही नहीं, तुम्हारी लाइफ